हेलो बच्चों, म्याओ किड्स टीवी में आपका स्वागत है। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि मैं आप सभी के लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस बना सकूं। थैंक यू। आज हम लोग सीखेंगे बर्ड्स नेम, मतलब पक्षियों के नाम। चलिए सीखते हैं। ईगल, ई ए जी एल ई, ईगल मतलब गरुड़। बच्चों, ये है ईगल। ईगल मतलब गरुड़। पैरोट, पी ए आर आर ओ टी, पैरोट मतलब तोता। बच्चों, ये है तोता। पैरोट मतलब तोता। आउल, ओ डब्ल्यू एल, आउल मतलब उल्लू। बच्चों, ये है आउल। आउल मतलब उल्लू। पीकॉक, पी ई ए सी ओ सी के, पीकॉक मतलब मोर। बच्चों, ये है पीकॉक। पीकॉक मतलब मोर। क्रो, सी आर ओ डब्ल्यू, क्रो मतलब कौआ। बच्चों, ये है क्रो। क्रो मतलब कौआ। स्वान, एस डब्ल्यू ए एन, स्वान मतलब हंस। बच्चों, ये है स्वान। स्वान मतलब हंस। पीजन, पी आई जी ई ओ एन, पीजन मतलब कबूतर। बच्चों, ये है पीजन। पीजन मतलब कबूतर। वल्चर, वी यू एल टी यू आर ई, वल्चर मतलब गिद्ध। बच्चों, ये है वल्चर। वल्चर मतलब गिद्ध। स्पैरो, एस पी ए आर आर ओ डब्ल्यू, स्पैरो मतलब गौरैया। बच्चों, ये है स्पैरो। स्पैरो मतलब गौरैया। किंगफिशर, के आई एन जी एफ आई एस एच ई आर, किंगफिशर मतलब नीलकंठ। बच्चों, ये है किंगफिशर। किंगफिशर मतलब नीलकंठ। वुडपेकर, डब्ल्यू ओ ओ डी पी ई सी के ई आर, वुडपेकर मतलब कठफोड़ुआ। बच्चों, ये है वुडपेकर मतलब कठफोड़ुआ। ऑस्ट्रिच, ओ एस टी आर आई सी एच, ऑस्ट्रिच मतलब शुतुरमुर्ग। बच्चों, ये है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच मतलब शुतुरमुर्ग। पेंगुइन, पी ई एन जी
PENGUIN पेंगुइन मतलब पेंगुइन। बच्चों ये है पेंगुइन। पेंगुइन मतलब पेंगुइन। फ्लेमिंगो FLAMINGO फ्लेमिंगो मतलब फ्लेमिंगो। बच्चों ये है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो मतलब फ्लेमिंगो। क्रेन CRANE क्रेन मतलब सारस। बच्चों ये है क्रेन। क्रेन मतलब सारस। थैंक यू।